बाज़-औक़ात इतनी शिद्दत से नज़ला होता है कि नाक और आँख से पानी बहने लगता है। इसके साथ साथ छींकें भी बहुत ज़्यादा आती हैं और मरीज़ कोई भी काम नहीं कर पाता। तो ऐसी सूरत हाल में 5 अदद लौंग और आधी चम्मच खसखस को पानी में अच्छी तरह जोश दें। फिर इसे नीम गर्म हालत पर आने के बाद थोड़ा सा शहद मिलाकर नोश फरमाएं। इस कहवे के 2 कप पीने से ही बहता हुआ रेशा और छींकों की कसरत दूर हो जाएगी और आप खुद को तंदुरुस्त और तवाना महसूस करेंगे।